अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू अवर न्यू व्लॉग। अभी हम लोग आए हुए हैं इधर मार्केट, एसी ख़रीदने आए हैं और वॉशिंग मशीन। अभी मार्केट पहले घूमते हैं फिर देखते हैं। तो हम लोग आए हुए लाहौर के आगे मार्केट है। इधर सब कुछ मिल जाता है इलेक्ट्रॉनिक। तो हमें चाहिए था ग्री का एसी 1.5 टन में, तो इसकी हमने प्राइस पूछी 1,21,000 रुपये। उसमें 1,21,000 लेना चाह रहे हैं। पीछे आपसे लिया तो मेरा मेरे जाना पड़ रहा है। एक पीस 900 की मार्केट में जाते हैं अंदर आपको एक के लिए 18 गए। मिलेगा। ये आपको मिलेगा एनएस का 20,000 का मिल जाएगा आपको। और पैनासोनिक का 690। एक 15 कर लें। 690 देखिए। अगर आता होता मैं खुद ही कर देता। चलो कुछ तो थोड़ा बहुत मार्जिन करें। छोड़ दे कोई नहीं होता। थोड़ा बहुत मार्जिन करें। एग्जाम भी 117 का। ठीक है। एक 1,17,000 में ये डन किया। ग्रे का है, 1.5 टन का है। अभी बस मशीन लेते हैं फिर घर चलते हैं। बेहतरीन चीज़ है, सबसे अच्छी है, लेकिन ये 21 लीटर में बड़ा साइज़ है। तो वो एसी हमने ख़रीद लिया है 1,17,000 रुपये में। अभी वॉशिंग मशीन ख़रीदेंगे, बेबी वॉशिंग मशीन। तो अभी वो देखते हैं। जो मुनासिब हो 10.5 आती मैंने 11 की आती 10,800 की आती है 11। तो ये वॉशिंग मशीन भी ख़रीद ली है, ये वाली 10,500 रुपये की। यार ये एक बिल बना रहे हैं। ये मार्केट का गोदाम है जी। हमने एसी ख़रीदा है जी, ये 1.5 टन का ग्री का।